Hello everyone, welcome to the selection classes. So as we are doing daily PYQ and the concept, so today I'll teach you another concept of to and fro motion when two person start moving towards each other from the two opposite end. They meet in between and after meeting they go to each other destination. So what is the formulation that is involved in that? And there are many questions which have been asked earlier. We will be solving two questions from the CAT PYQ. So question goes like it. So suppose there are two stations X and Y, and A start from A and B start from B, or we can say Y, or A starts from X. The speed of A is A meter per second, the speed of B is B meter per second. So they meet in between. So there are two possibilities. First possibility is that both start simultaneously. And second possibility, both start at different time. So there are two possible cases for these two persons. So let us discuss each case one by one. So first case is that when both of them start simultaneously, means they want to meet at the point M. Suppose there are two friends and they have decided to meet for a coffee, right? So suppose this is A and this is B, right? So let us assume. So they started with 8 a.m. and 8 a.m. and they meet in between at 11 a.m. सो दोनों ने 8 बजे शुरू किया और 11 बजे मिलते हैं। तो इस बात का क्या मतलब है कि दोनों ने मिलने से पहले 3-3 घंटे की ट्रैवलिंग करी। वाई सो? बिकॉज 8 से 11 3 घंटे होते हैं। मतलब अगर दो पर्सन एक ही टाइम पे स्टार्ट करेंगे अपोजिट एंड से, तो मिलने का जो समय होगा वो दोनों के लिए बराबर होगा। हाँ, मिलने के लिए समय दोनों का इक्वल होगा। मतलब क्या है कि यहाँ से ए से एम तक का वैल्यू भी टी होगा और बी से एम तक का भी वैल्यू टी होगा। बट मिलने के बाद जब वो एक दूसरे से दूर जाना चाहते हैं, मिलने से बाद एक दूसरे से दूर जाना चाहते हैं, तो अगर मान लेते हैं कि ए ने मिलने के बाद, भाई ए जो है यहाँ से यहाँ तक टी टाइम लेता है और मिलने के बाद इसको टाइम लगता है टी ए, और बी यहाँ पे मिलने के बाद इसको टाइम लगता है टी बी, राइट, इसको टाइम लगता है टी बी। सो एक कंडीशन आपको याद रखनी है। फॉर्मुलेशन की कोई ऐसी सच जरूरत नहीं है कि उसका डेरिवेशन करना है, बट आपको याद रखना है। पहला केस बोथ स्टार्ट साइमल्टेनियसली, सो टाइम टू मीट दैट इज बोथ विल बी टेकिंग द सेम टाइम, दोनों को सेम समय लगेगा, इक्वल्स टू टी ए इंटू टी बी। मतलब क्या है इस बात का? दैट इज प्रोडक्ट ऑफ टाइम ऑफ रिसेस, प्रोडक्ट ऑफ टाइम ऑफ अप्रोच is same as product of time of separation। बड़ा सिंपल सा कंसेप्ट है कि दोनों को मिलने के लिए टी समय लगेगा, तो दोनों को मिलने का समय का प्रोडक्ट और मिलने के बाद एक दूसरे के घर जाने का जो प्रोडक्ट है, टाइम का प्रोडक्ट, वो सेम टू सेम होगा। तो टी इंटू टी शुड बी इक्वल टू टी ए इंटू टी बी। सेकेंड केस में क्या पॉसिबल हो सकता है? अगर हम सेकंड केस को काउंट करना चाहेंगे, मैं यहां बना देता हूं सेकंड केस। तो सेकंड केस पे दोनों डिफरेंट टाइम पे स्टार्ट करते हैं। बोथ ऑफ देम आर स्टार्टिंग एट द डिफरेंट टाइम, दोनों का समय अलग अलग होगा। मान लो ये 8 बजे स्टार्ट करता है और ये जो है वो 9 बजे स्टार्ट करता है एंड दे आर मीटिंग एट 11 AM। तो इसका मतलब आप दोनों ने मिलने से पहले डिफरेंट टाइम ट्रेवल किया है। इसने 3 घंटे, उसने 2 घंटे, अब टाइम डिफरेंट हो जाएगा। तो मतलब T1 इंटू T2 इक्वल्स टू, मिलने के बाद का समय अभी भी सेम है, टी ए टी बी, टी ए इंटू टी बी। तो T1 इज द टाइम व्हेन दे आर मीटिंग, T1, और इसको लगेगा T2, और मिलने के बाद उनको सेम ही समय लगने वाला है। तो अगेन ये कंडीशन आपको याद रखनी है। मतलब कुल मिला के एक बात याद रखनी है कि मिलने से पहले का जो समय है दोनों का, उनका टाइम
प्रोडक्ट करना है, और मिलने के बाद जो एक दूसरे की डेस्टिनेशन पे जाएंगे उनके टाइम का जो प्रोडक्ट है वो इक्वल होगा, हमेशा होगा, चाहे वो एक टाइम पे स्टार्ट करे या ना करे। इसी कंसेप्ट के ऊपर कैट में बहुत बार सवाल पूछे गए, तो मैंने 2 क्वेश्चन उठाए हैं। पहला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, बिल्कुल सेम टू सेम कंसेप्ट है। बोलता है देयर आर 2 फ्रेंड्स ए एंड बी लीव सिटिंग पी एंड क्यू। ठीक है, तो ए और बी ने सिटी को हम मान लेते हैं पी, इसको मान लेते हैं क्यू। तो ए और बी देयर आर 2 फ्रेंड्स, they meet at a point in between the 2 cities and proceed to their destination in 54। भाई मान लेते हैं एम पॉइंट में मिले, मिलने के बाद इन भाई साहब को 54 मिनट लगते हैं और 24 मिनट लगते हैं बी वाले को। हाँ, मिलने के बाद बी वाले को 24 मिनट लगते हैं। ठीक है, ये सिचुएशन है। तो दोनों ने सेम टाइम पे अपना जर्नी स्टार्ट किया है, तो दोनों को मिलने के लिए सेम समय लगेगा, बिकॉज बोथ ऑफ देम स्टार्टेड एट द सेम टाइम और साइमल्टेनियसली। तो भैया मिलने का जो समय है उसका प्रोडक्ट करना है, दैट इज टी इंटू टी, एंड दैट शुड बी इक्वल्स टू, जब वो मिल चुके हैं और मिलने के बाद एक दूसरे के डेस्टिनेशन पे जाते हैं तो उस समय का जो टाइम है उनका प्रोडक्ट करना है, राइट। तो इसको करेंगे हम 54 इंटू 24। सो टी स्क्वायर शुड बी इक्वल्स टू, आई कैन राइट 9 इंटू 6 एंड 24। सो टी स्क्वायर शुड बी इक्वल्स टू 9 इंटू 144 एंड टी शुड बी इक्वल्स टू 3 इंटू 12, दैट इज 36 मिनट। मतलब मिलने में उनको 36 मिनट लगे हैं, तो ये 36 मिनट हो गया, तो ये भी कितना लगेगा, 36 मिनट। सो क्वेश्चन बड़ा सिंपल सा आपसे पूछा गया, हाउ लॉन्ग डिड बी टेक टू कवर द एंटायर जर्नी फ्रॉम क्यू टू पी। तो बी को कितना समय लगेगा, अरे ये तो बहुत आसान सवाल हो गया। तो कितना समय लगेगा, देखो टी बी का समय निकालना है, तो पहले बी क्या करेगा, एम तक आएगा 36 मिनट में, और एम के आने के बाद वो 24 मिनट और लेगा, तो 60 मिनट इस सवाल का सही उत्तर है। तो उम्मीद कर रहा हूँ ये कंसेप्ट आपको समझ में आया होगा कि किस तरह से आप इसका यूटिलाइजेशन कर सकते हैं। एक और क्वेश्चन जो कि 2023 कैट में पूछा गया। अरविंद ट्रेवल फ्रॉम ए टू बी, तो अरविंद जो है वो ए से बी जाना चाहता है, एंड सुरभि फ्रॉम बी टू ए। अरविंद को जाना है, यहाँ से अरविंद स्टार्ट करेगा और यहाँ से सुरभि स्टार्ट करेगी। दोनों ने सेम टाइम पे स्टार्ट किया है अलोंग द सेम रूट ऑल्सो। अरविंद को 6 घंटे लगते हैं टू रीच टाउन बी, व्हाइल सुरभि टेक्स 24 आवर्स टू रीच टाउन ए आफ्टर मीटिंग, मिलने के बाद। तो फॉर एग्जाम्पल दे आर मीटिंग एट द पॉइंट एम, तो यहाँ से अरविंद को लगेंगे 6 घंटे, तो अरविंद को यहाँ से लगेंगे टी घंटे, क्योंकि सेम टाइम पे स्टार्ट किया है। सुरभि को मान लो यहाँ से लगेगा टी टाइम, और सुरभि को यहाँ से लगेगा कितना, 24 आवर्स। तो सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि मिलने में कितना समय लगा। हाँ, मिलने में कितना समय लगा, तो भैया टी स्क्वायर टी इंटू टी शुड बी इक्वल्स टू 24 इंटू 6, तो टी इक्वल्स टू 12 घंटे। तो टी की वैल्यू 12 घंटे आ गई, ठीक है, मतलब ये 12 घंटे और ये भी 12 घंटे। अभी क्या बोलता है, अरविंद की स्पीड 54 है, तो डिस्टेंस निकालना है। बड़ा आसान क्वेश्चन हो गया। तो डिस्टेंस होता है क्या, स्पीड इनटू टाइम। तो स्पीड दे रखी है अरविंद की 54, और कितना समय लग रहा अरविंद को ए से बी जाने में, 12 घंटे प्लस 6 घंटे 18 घंटे, तो ये हो जाएगा 972 किलोमीटर। तो 972 किलोमीटर इस सवाल का राइट आंसर है। तो उम्मीद कर रहा हूँ ये कंसेप्ट आपने सीखा होगा। यदि 2 व्यक्ति एक दूसरे की तरफ आते हैं, मिलते हैं, और मिलने के बाद एक दूसरे की डेस्टिनेशन पे चले जाते हैं,
नेक्स्ट वीडियो में एक और नए कंसेप्ट के साथ में मैं आपसे मिलता हूँ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को शेयर करिए अपने दोस्तों के बीच में। गर्मी बहुत है एज यू कैन सी, ठीक है, और पंखा थोड़ा दूर लगा हुआ है मुझसे। हाँ, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय, टेक केयर।